Describe an interesting thing that you have learned from a foreign culture. You are supposed to give answers of following cues. First one is what it is, how you learned it, why you learned it, and explain how you think that it will help others. Now, firstly, we will introduce the question because introduction is must. Okay, you are supposed to give introduction if you are wishing to get, you wish to get good band scores. Okay, so now here's the introduction. Well, it's a fascinating thing that the globe has diverse cultures and traditions. ये एक fascinating चीज़ है, okay? अच्छी चीज़ है, good, very good, okay? Wonderful. कि globe में, okay? यहाँ पे diverse cultures हैं, okay? Globe में diverse यहाँ पे, okay? बहुत सारे different cultures हैं. Each culture, each nation has its respective culture and traditions, okay? So, अलग अलग cultures हैं and traditions. Therefore, ऐसे we get a lot of things to learn and adopt from world cultural diversity. ऐसे हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती है learn करने के लिए और adopt करने के लिए from world cultural diversity. Being an avid learner friends, it means के enthusiastic, okay? Enthusiastic, it means के eager रहना, उत्सुक रहना कुछ ना कुछ सीखने के लिए. Avid, okay? Avid means keen आप बोल सकते हो, eager बोल सकते हो, okay? Enthusiastic बोल सकते हो, okay? तो avid, it means के उत्सुक, उत्सुक होना, एक उत्सुक जो learner होता है, okay? तो एक avid learner होने के नाते I always try to learn something from different sources. मैं always try करता हूँ कि कुछ ना कुछ सीखूँ from different अलग अलग sources से. Here I would love to talk about an interesting and extremely interesting thing. यहाँ पर मैं बात करूँगी about an extremely बहुत ही interesting चीज़ that I have learned from a foreign culture, जो मैंने एक foreign culture से सीखी थी, okay? That is doing a part-time job. वो है doing part-time job करना while pursuing university education, okay? University education pursue, okay? It means के university education के साथ साथ, okay? Doing a part-time job करना while studying, doing a job while studying, okay? I learned it a couple of years ago. मैंने इसे learn किया था a couple of years ago when I went to Delhi to enjoy holidays with my family. जब मैं Delhi गया था अपनी family के साथ इन holidays को enjoy करने के लिए. There I met an American citizen. वहाँ पे मैं American citizen से मिला था. He told me that in his country youngsters do part-time jobs along with studying in the university. वो youngsters, उसने बताया कि मेरी country में youngsters part-time jobs करते हैं along with किसके साथ साथ study करने के साथ साथ in the university, in the college, okay? By doing so, ऐसा करके they help their parents by financing their education and get work experience. ऐसा करके वो अपने जो education के लिए education जो fund, okay, जमा करते हैं अपनी जो study का खर्चा निकालते हैं एंड वो गेट वर्क एक्सपीरियंस और उन्हें वर्क एक्सपीरियंस भी मिलता है, गेन करती है. किलिंग टू बर्ड्स विद वन स्टोन, ऐसे किलिंग टू बर्ड्स विद वन स्टोन, दिस इज idiom. इट मीन्स फ्रेंड्स अचीविंग टू गोल्स विद वन थिंग बाय डूइंग वन एक्शन, ओके? बाय डूइंग सिंगल एक्शन, एक एक्शन करके, एक चीज़ करके दो गोल्स अचीव करना, दो फायदे होना, एक चीज़ करना और दो उसके दो फायदे होना. इट मीन्स टू किल टू बर्ड्स विद वन स्टोन, ओके? समथिंग दैट इज सर्विंग टू पर्पसेस ऑफ योर्स, ओके? आप एक चीज़ कर रहे हो और वो आपके दो पर्पसेस को सर्व कर रही है, ओके? तो फ्रेंड्स इसके अलावा अगर ये आप नहीं बोलते idiom तो इसके बिना भी चलता है, बट अगर ऐसे idiom, ऐसा आपको आता है idiom, ओके? तो आप यहाँ पे यूज़ करते हो, इट विल डेफिनेटली इम्प्रेस द एग्जामिनर, स्पीकिंग एग्जामिनर, ओके? बिकॉज इट शोज दैट यू हैव अ वाइड रेंज ऑफ वोकैबुलरी एंड ऑफ कोर्स यू आर यूजिंग इट. अगर आपको ऐसे idioms आते हैं, सच टाइप्स ऑफ idioms यू नो, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली यू नो वेयर टू यूज़ दैम and what is the meaning of them, okay? उनका meaning क्या है, कहाँ पर use करने है, then don't forget to use them in your IELTS speaking, okay? Especially IELTS speaking. Now let's move forward. Moreover, इसके अलावा I gained a boatload of information regarding it from internet. इसके अलावा पहले तो मैंने जो अमेरिकन सिटीज़न था उससे ये सीखा, ओके? बाद में मैंने afterwards मैंने क्या बहुत सारी information ली, कहाँ से? इंटरनेट से. यहाँ पे मोर ओवर की जगह पे आप आफ्टरवर्ड्स भी बोल सकते हो, ओके? आफ्टरवर्ड्स इंटरनेट से रिगार्डिंग इट, इसके रिलेटेड.
आई वॉच्ड वीडियोज़ ऑफ डिफरेंट स्टूडेंट्स हु आर डूइंग द सेम. मैंने बहुत सारी वीडियोज़ देखी जो स्टूडेंट्स की जो सेम ही ऐसा ही कर रहे हैं. ओके एंड नो देयर एक्सपीरियंसेस न्यू देयर एक्सपीरियंसेस और उनके एक्सपीरियंसेस को जाना मैंने. एज फॉर वाई आई लर्नड इट, क्यों मैंने इसे लर्न किया. एज फॉर रिगार्डिंग वाई आई लर्नड इट, फर्स्टली आई थॉट एज आई एम अ स्टूडेंट अडॉप्टिंग दिस टेक्निक वुड बेनिफिट मी अलॉट. फर्स्टली मैंने सोचा कि जैसे कि मैं एक स्टूडेंट हूँ, ओके, तो अडॉप्ट करना इस टेक्निक को, लर्न करना, अडॉप्ट करना अपनी लाइफ में, ये मुझे बेनिफिट करेगा अलॉट. इट मीन्स के बहुत बेनिफिट करेगा, बहुत ही हेल्पफुल होगा. आई कैन अर्न एक्स्ट्रा मनी एज वेल एज कैन गेट नॉलेज एक्सपीरियंस ऑफ वर्किंग इन अ पर्टिकुलर फील्ड. ये मुझे एक्स्ट्रा मनी, ओके, एक्स्ट्रा मनी अर्न कर सकता हूँ, एक्स्ट्रा पॉकेट मनी मुझे मिल सकती है. एज वेल एज इसके साथ साथ मुझे नॉलेज एक्सपीरियंस ऑफ वर्किंग किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में काम करने का नॉलेज होगी और एक्सपीरियंस भी होगा. ओके अपार्ट फ्रॉम दिस, इसके अलावा मोस्ट इम्पोर्टेंटली जो मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग है, इट्स ट्रू दैट द रीजन ऑफ सक्सेस ऑफ डेवलप्ड कंट्री लाइक USA, इसके अपार्ट फ्रॉम दिस मोस्ट इम्पोर्टेंटली ये ट्रू है, इट मीन्स के ये सच है कि जैसे जो रीज़न है सक्सेस का, ओके, सफलता का, जो डेवलप्ड कंट्रीज है लाइक USA, उसकी जो सक्सेस का रीज़न है इज़ इट्स हाईली प्रोडक्टिव पॉपुलेशन. वो क्या है कि वहाँ पे हाईली प्रोडक्टिव पीपल रहते हैं, ओके, प्रोडक्टिव वहाँ की पॉपुलेशन हाईली प्रोडक्टिव है. ओके इज़ इट्स हाईली प्रोडक्टिव पॉपुलेशन. सो अकॉर्डिंग टू मी, सो मेरे अकॉर्डिंग इट वॉज अ वंडरफुल थिंग. सो मेरे अकॉर्डिंग उस टाइम पे ये वंडरफुल चीज़ थी, ओके, वॉज अ वंडरफुल, ऑफकोर्स ये वंडरफुल अब भी है, वंडरफुल थिंग थी टू लर्न करना एंड अप्लाई, ओके, अप्लाई करना टू मेक अ स्मॉल कॉन्ट्रीब्यूशन टू नेशन बिल्डिंग. सो मेरे लिए ये जैसे कि उनकी जो पॉपुलेशन है वो प्रोडक्टिव है, ऐसे मैंने सोचा कि अकॉर्डिंग टू मी ये एक वंडरफुल चीज़ होगी लर्न करने के लिए और अप्लाई करने के लिए, ताकि हम और एक स्मॉल, एटलीस्ट स्मॉल कंट्रीब्यूशन जो है वो हमारा हो सके टू नेशन बिल्डिंग, ओके, नेशन की डेवलपमेंट में, ओके, कंट्रीब्यूट कर सकें. मूविंग फर्दर टू आंसर द लास्ट क्यू, अब मूविंग फर्दर आगे चलते हैं टू आंसर द लास्ट क्यू का आंसर देने के लिए. आई कंसिडर दैट, मैं मानती हूँ परफॉर्मिंग पार्ट टाइम वर्क विल श्योरली हेल्प द यंगस्टर्स. ये श्योरली इट मीन्स पक्का है, ओके, श्योरली है कि हेल्प करेगा यंगस्टर्स हु आर परस्यूइंग देयर स्टडीज़ इन कॉलेजेस, जो अपनी स्टडी परस्यू कर रहे हैं, ओके, कॉलेजेस में, ओके, यूनिवर्सिटीज़ में. दे कैन बिकम इंडिपेंडेंट, वो इंडिपेंडेंट बन सकते हैं, विल नॉट बी बर्डन ऑन पेरेंट्स एनीमोर, एनी लॉन्गर वो बर्डन नहीं होंगे अपने पेरेंट्स के ऊपर. व्हाट्स मोर, इसके अलावा दे विल गेन मनी, वो गेन करेंगे मनी और टाइम मैनेजमेंट स्किल्स, ओके, मनी मैनेजमेंट स्किल्स और टाइम मैनेजमेंट स्किल्स, ऐसी स्किल्स वो गेन करेंगे, ओके. ऑल्सो दिस वर्क विल हेल्प देम इन द फ्यूचर. ऑल्सो ये जो वर्क है, ओके, पार्ट टाइम वर्क है, प्रैक्टिस ऑफ डूइंग पार्ट टाइम जॉब, ये उनकी हेल्प करेगी इन द फ्यूचर में, ओके. लास्ट बट नॉट लीस्ट, दिस प्रैक्टिस विल मेक यंगस्टर्स मोर प्रोडक्टिव विच वुड डायरेक्टली बेनिफिट आर नेशन. ये डेफिनेटली जो है ये प्रैक्टिस मेक यंगस्टर्स को ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाएगी, ओके, विच वुड डायरेक्टली, ये सीधा, ओके, और डेफिनेटली ये बेनिफिट करेगा आर नेशन, हमारी कंट्री को बेनिफिट करेगा, ओके. सो दिस वॉज एन अमेजिंग थिंग. सो ये एक अमेजिंग चीज़ थी, ओके, थिंग I have learnt from a foreign culture, जो मैंने सीखी from a foreign culture. If you liked my simple answer, if you liked my vocabulary, if you liked my idea, then please hit the like button. Thanks for watching and happy learning.